रॉक विद राइट को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस मौसूल हो सकें। अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी फैसल सईद एंड यू आर वाचिंग रॉक विद राइट। आज की वीडियो में मैं आपको YBR का एयर फ़िल्टर तब्दील करना सिखाऊंगा, जो कि बहुत ही आसान है और बहुत से लोगों को ये आता भी होगा, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको इसका इल्म नहीं है। तो मैंने कहा इसके ऊपर भी एक प्रॉपर वीडियो बता दी जाए, क्योंकि हर चीज़ का एक तरीक़ेकार होता है, तो इसका प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप क्या तरीका है, तो मैंने कहा ये भी बता दी जाए आपको। जिनको आती है मोस्ट वेलकम, स्किप कर सकते हैं, और जिनको नहीं आती तो आए उनको मैं बताता हूँ। तो एयर फ़िल्टर मैं कौन सा इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये जेन्युइन तो नहीं है, ठीक है, चाइनीज़ है और नॉन जेन्युइन है, लेकिन अच्छा है। YBR के जो नए मॉडल में लग के आता है, जिसकी प्राइस ऑलमोस्ट 250 है, वो जब नए मॉडल में दे रहे हैं ये उससे बेहतर है। ये उससे जो है वो 100 रुपया महंगा है। ये ऑलमोस्ट 300 का था पहले, अब 350 के अराउंड मिलता है, और मैंने तो इतने का परचेज़ किया। इसको ज़रा थोड़ा सा अनरैप करते हैं, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। न्यू मॉडल का इसके अंदर फोम आपको अवेलेबल है, ठीक है। पीछे आपको जो जाली है वो भी इसके अंदर मौजूद है, और इसकी क्वालिटी देखिए आप। तो ये मैं पहले भी यही इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो इसकी लाइफ जो है वो डबल ट्रिपल लाइफ है, जो YBR के नए मॉडल में लग के आता है। तो मैं ये फ़ोम रिमूव करके यूज़ करता हूँ। तो फ़ोम लगा लें तो इसकी लाइफ थोड़ी मज़ीद अच्छी हो जाएगी। तो ये उससे ये उससे बेहतर है, बल्कि काफ़ी बेहतर है उससे। तो चलें इसको तब्दील करते हैं जी। तो जो मोटर बाइक की जो है आपकी जो एयर फ़िल्टर की साइड है, वो अमूमन ज़्यादातर राइट हैंड साइड के ऊपर होती है, ठीक है। बाइक के राइट हैंड साइड पे होती है, जहाँ से आपका एग्जॉस्ट जा रहा होता है। सुजुकी GS 150 में आपकी लेफ़्ट हैंड साइड पे है, तो इसका ये राइट हैंड साइड पे है। इसका ये एक बोल्ट है, ठीक है। इसको हम खोलेंगे 10 नंबर के स्पैनर से। इसके बाद इसका तरीका ये है कि पीछे से लॉक फंसा होता है, यहाँ से रबड़ के अंदर होता है। ये इसमें ओ टाइप रबड़ होता है, जिसके अंदर ये इंसर्ट हुआ होता है। इसको यहाँ से बाहर निकालेंगे और इधर से आप नीचे को करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये इसकी एयर फ़िल्टर की जो है वो बॉक्स है, ठीक है। इसमें आपने 5 जो है वो स्क्रू फिलिप टाइप उनको खोलना है जी। तो इसके लिए आप फ़िलिप स्क्रू ड्राइवर इस्तेमाल करें। कोशिश कीजिए कि इतना लंबा हो तो ठीक है, नहीं तो छोटा भी चलेगा, कि कुछ इसके ज़रा अंदर करके होते हैं तो ज़रा ये थोड़ा कन्वीनियंट हो जाता है। कुछ स्क्रू इसके अंदर करके होते हैं, आप देख रहे हैं ये वाला स्क्रू इसका ज़रा अंदर करके लगा हुआ है। तो ज़रा लेंथ में अगर आपके पास लंबा होगा तो ये ज़रा इजी होगा इसको ऑपरेट करना। अदरवाइज़ इससे थोड़ा हाफ़ भी चल जाएगा, कोई इतना इशू नहीं है। लेकिन कोशिश करें कि मैग्नेटिक चार्ज वाला जो है ना आप फ़िलिप स्क्रू ड्राइवर इस्तेमाल करें। उसका ये फ़ायदा था कि आपके ये जो स्क्रू हैं, जब आप ये खोलते हैं तो ये इसके साथ चिपके रहते हैं, स्टिक हो जाते हैं, ठीक है। मैग्नेटिक जो है ना चार्ज की वजह से, मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर होने की वजह से। तो ये अमूमन अगर आप खोलते हुए आपसे नीचे गिर जाएगा। अगर आप सादे स्क्रू ड्राइवर से खोलेंगे तो वो नीचे गिर जाएगा, मड गार्ड के अंदर इधर फंस जाएगा, इधर कहीं फंस जाएगा, वो फिर थोड़ी सी निकालने में आपको परेशानी होगी। तो इसको हम खोलते हैं। देखता हूँ क्या हालत है एयर फ़िल्टर की। मुझे थोड़ा महसूस हो रहा था कि तब्दील करना चाहिए, क्योंकि थोड़ा हाई RPM पे बाइक की मिसिंग महसूस हो रही थी जी। ये एयर फ़िल्टर इसका निकला है, ठीक है, काफ़ी गंदा हुआ है। मैंने इसका फ़ोम रिमूव किया है, और ये है न्यू। और अब आप फ़र्क देखिए दोनों में, ठीक है। इसको अब लगाने से पहले आपने क्या करना है, इसकी सारी सफाई कर लेनी है, इस एयर फ़िल्टर के बॉक्स की, ठीक है।
इसको अच्छे से साफ़ कर लेना। और इसके अंदर ये सील होती है, ये रबड़ की सील जा रही है सारी थ्रू आउट, सारी यहाँ से होते हुए ये जा रही है। ये मेक श्योर करें कि बीच में मौजूद हो, और इसकी भी सफाई करें, सारी सील की भी साइड से, इस पर भी कोई मिट्टी ना हो। तो अब मैं इसकी सफाई करूँगा। ये जी इसकी सफाई कर ली है मैंने, और अब इसके अंदर ये न्यू एयर फ़िल्टर बिल्कुल शेप के हिसाब से इसमें फ़िट हो जाएगा। बैकग्राउंड म्यूज़िक एंजॉय कीजिए मेरे बेटे का। अच्छा, एयर फ़िल्टर अगर आप इस हालत में भी चलाते हैं ना, बाइक तो आपकी चलती है, लेकिन इसमें होता है कि फ्यूल कंजम्पशन पे थोड़ा सा आपका फ़र्क पड़ जाता है। तो बेहतर है कि एयर फ़िल्टर आप साफ़ हालत में और नई हालत में रखें, और उसको टाइमली उसको चेंज कर लें आप। अदरवाइज़ जो है आपका जो फ्यूल एवरेज पे असर पड़ेगा, और हाई आरपीएम के ऊपर जाकर आपकी बाइक थोड़ी सी मिसिंग करेगी। और ये फ़ोम रिमूव करने का मेरा जो मकसद है, ये फ़ोम इधर अगर आप लगाना चाहें तो इसको आप लगा सकते हैं यहाँ पर, लेकिन मैं ये जो फ़ोम है मैं इसको नहीं लगाऊंगा। एक सेकेंड, यूँ है, ठीक है, ये यूँ यहाँ लग जाता है, ठीक है। तो मैं इसको उतारूँगा, रीज़न भी कि थोड़ी सी ज़रा पावर आपको अच्छी मिल जाती है, एयर फ्लो थोड़ा सा बेहतर हो जाता है, तो पावर अच्छी मिल जाती है। तो ये आप पे डिपेंड करता है आप लगाना चाहते हैं कि नहीं। इस बॉक्स की भी सफाई कीजिए अच्छे से, और उसके बाद इसको लगा दीजिए। ये जो एयर फ़िल्टर का आउटर कवर है, बेहतर है इसको आप धो लीजिए और सुखा के लगा दीजिए बाद में। तो मैं इसको अब धोऊँगा और इसको सुखाने के बाद लगाऊँगा। धोने के बाद इसको अच्छी तरह खुश कर लीजिए, और फिर इसको इंस्टॉल कर लीजिए। जो जिस तरह लगाया है उसी अमल को उल्टा दोहराइए और इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इसको मैंने ब्लोअर नहीं मारा, ब्लोअर ऊपर पड़ा हुआ और मेरा मूड नहीं था ऊपर जाने का, तो इसको आप वापस लगाइए, ठीक है, ठीक है। इसको इसके अंदर वापस लगाइए, तमाम स्क्रूज वापस अपनी जगह पे लगाइए, उसके बाद साइड कवर को लगाइए, एंड दैट्स इट। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, एंड ऑलवेज़ रॉक विद योर राइड।